ठीक है। अच्छा तो डॉक्टर साहब आपसे जानते हैं ये फिजियोथेरेपी क्या है और अक्सर लोगों में इसकी क्या गलतियां पाई जाती हैं? फिजियोथेरेपी देखिए एक स्लो प्रोसेस ट्रीटमेंट है। इसमें हम लोग ना कोई अद्वैत देते हैं, सही है। ना सर्जरीज करते हैं। ठीक है। हमारे पास मशीन होती है, जदीद मशीन भी है, जी जी। जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स की मशीन भी है आपके पास। ठीक है, फिर उसके बाद मैनुअल एक्सरसाइजेज होती है। सही है। और अब लास्ट में जो है जब पेशेंट रिकवर चला जाता है तो हम कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करते हैं। ठीक है, उससे ये है कि जो स्पाइन में इश्यूज होते हैं या आप जहाँ भी मसाइल होते हैं वो एडजस्ट हो जाते हैं, बेहतर हो जाते हैं।